अल्लाह, हम मजलूम मुसलमानों पर ये जुल्म कब तक होता रहेगा? अब तो अपना रहम कर दे। कुत्ते कमीने, काम करने की बजाय आराम कर रहा है। प्यास से गला सूख रहा है, पानी तो पी लेने दो। जलील बूढ़े, पानी से नहीं अपने खून से प्यास बुझाओ। क्या हम मुसलमानों का सितम ठाना और हमारा खून बहा रही तुम्हारी भादरी और तुम्हारे मदद का फरमान है? तो निमो मत भूलो, हमारा ये खून जाएगा नहीं जाएगा। कहर की बिजली तुम पर भी एक दिन गिरेगी और तुम भी यूं ही तड़प। शमे इस्लाम के परवानों, जालिम दुश्मन अपनी तलवार की धार पर हमारा ईमान का इम्तिहान ले रहा है। हम अदान देते हैं, हमारी जबान काट दी जाती है। हम सजदा करते हैं, हमारा सर कलम कर दिया जाता है। तुम भी खुदा के नाम पर शहीद होने के लिए तैयार हो जाओ और इस तरह शहीद हो कि तुम्हारे खून की हर दांत से नारे तकबीर की सदा बुलंद हो। मुसलमानों, कुफ्र इस्लाम से टकरा रहा है, तुम भी अपनी जानों की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाओ। याद रखो, अगर शहीद हो गए तो जन्नत में जाओगे और अगर कुफ्र की हस्ती को मिटा दिया तो गाजी कहलाओगे। नारे तकबीर। तुम भी एक बेगुनाह के खून से हाथ रंगना चाहते हो? मगर ये लोग मुसलमान हैं। तो क्या, इंसान तो है। आओ मैं तुम्हें समझाऊं। Thank you.
تشریف لاتے ہیں. حبوط ابلیس کو ماننے والوں، ہمیں تمہاری اطاعت پر ناز ہے اور ہمارا سایہ تمہارے لیے دنیا کی عظیم ترین نعمت. آج ہم تمہارے اطاعت گزار دلوں کو یہ خوشخبری سنانا چاہتے ہیں کہ ہماری سرحدوں کے اندر اسلام دفن ہو چکا ہے. ہماری حدود سے اسلام کسی دم توڑتے ہوئے مسافر کی آخری ہچکی بن کر رخصت ہو چکا ہے. غلط کہتے ہو اس کی طرف سے. کون ہے یہ بدزبان؟ ایک مسلمان جو اپنے مذہب کے لیے مر تو سکتا ہے لیکن مٹ نہیں سکتا. بد نصیب، ہم تجھے عبرتناک سزا دیں گے. حکم دو کہ میں بھی تمہارے ظلم کی یادگار بن جاؤں. یاد رکھو، نہ تو کربلا میں بہنے والا خون رائگا گیا تھا، نہ ہی دربار میں ٹپکنے والا لہو بیکار جائے گا. ہمیں تو یہ پاگل معلوم ہوتا ہے. پاگل کہو یا دیوانہ سمجھو، اس لیے کہ تمہاری نظر کو صرف چہروں تک پہنچنے کی عادت ہے. تمہارے کان دل کی آواز نہیں سن سکتے. محافظ، تم تو کہتے تھے کہ فتنہ اسلام ختم ہو چکا ہے. فتنہ ختم ہو سکتا ہے علیجہ، مذہب نہیں. تو کیا ہم تمہاری شجاعت پر اعتبار کرنا چھوڑ دیں؟ آپ میری اطاعت کا کئی بار امتحان لے چکے، پھر یہ مسلمان زندہ کیسے رہا؟ اس کا جواب پوچھ سکتے ہو تو خدا سے پوچھو، انسان سے نہیں. لے جاؤ اسے اور اس منزل پر چھوڑا جو مسلمانوں کا مقدر ہے. مسلمانوں کا مقدر تمہاری موت ہوگی. کہربار کیوں محافظ؟ ٹھیک ہے، بیٹی. جی بابا. کہاں جا رہی ہے؟ کھیلنے. اس عمر میں کون سا کھیل کھیلنے جا رہی ہے دخترے دیکھ اختر؟ مجھے دیر ہو رہی ہے بابا. کہیں اندھیر بھی کہیں اندھیری نہ کر دینا دخترے دیکھ اختر. بس میں یوں گئی اور یوں آئی بابا. اس آئی گئی میں کہیں مجھے بغیر نہ بنا ڈالنا دخترے دیکھ اختر. محافظ آ رہا ہے. کیوں جاگ رہے ہو قیدی؟ تم نے جگا دیا ہے، تمہیں نے تو جگا دیا ہے محافظ. ورنہ مسلمان مسلمان تو صدیوں سے سو رہا تھا. اچھا ہوا اب نیند کھل گئی ہے، اور اب کوئی رات مسلمان کی آنکھ میں نیند بن کر نہیں اترے گی. زخموں سے لہو ٹپک رہا ہے لیکن زبان پھر بھی انگارے برسا رہی ہے. قیدی محافظ، یہ آگ بجھ جائے، یہ شعلہ سرد ہو جائے تو مسلمان مر جاتا ہے، لیکن تم تو ظلم کے محافظ بن کر زندہ ہو. خون کرتے ہو، خون پیتے ہو، اور ایک دن بے بسی کے اسی خون میں ڈوب کر مر جاؤ گے. آہستہ بولو قیدی، آہستہ بولو. تم روتے ہوئے ہنستے ہو اور ہنستے ہوئے روتے ہو. آخر تم کیا ہو قیدی؟ تمہارا خدا کیا ہے؟ تمہیں کیا معلوم محافظ، میرے خدا کے حضور میں کیا ہوا ایک سجدہ انسان کو ہزاروں سجدوں سے بے نیاز کر دیتا ہے. بول. حکم. ان تمام قیدیوں کو یہاں سے نکال کر کوہ سنگ کے علاقے میں چھوڑا. معاف کرنا، مجھ غریب کے ساتھ خود بھی بند ہونے کا ارادہ ہے. یہ بہت خطرناک لوگ. جو میں کہتا ہوں اس پر عمل کرو. بہتر، مگر میں پھر کہوں گا کہ ان مسلمانوں کو آزادی دینا. یہ آزادی نہیں، مسلمانوں کے لیے ایک نئی سزا ہے. ہماری پوری قوم بھوکا مر رہی ہے،
इन कैदियों के लिए हमारे पास फालतू अनाज नहीं, जाओ इन्हें ले जाओ। ये तहमान का हुक्म। ओह, चलो हमारी रोटियों के दुश्मन बाहर निकलो। मैं भी हैरान था कि मैं हुकूमत एक वक्त का खाना खाने के लिए क्यों कहती है। दारोगा जी साहब, इन सब मुसलमानों को बाहर निकालो ताकि हम पेट भरकर खाना खा सके। आओ आदिल। आपने मुझे याद फरमाया है मलिका। हाँ, सुना है आजकल तुम कुछ परेशान रहते हो। आपने ठीक सुना। वजह बताओगी? शायद ना बता सकूं। आदिल, अगर एक बहन को अपने भाई पे कोई हक हो सकता है तो मैं तुम्हारी मुंह बोली बहन हूँ और तुमसे तुम्हारी परेशानी की वजह भी पूछ सकती। ये आपकी मेहरबानी है कि आप मुझे अपना भाई समझती है, लेकिन आपको ये सुनकर दुख होगा कि मेरी परेशानी की वजह आपके शौहर। शहंशाह से तुम्हें क्या शिकायत है? बेगुनाह मुसलमानों पर जुल्म। मुझे उम्मीद है कि अब मेरी बहन मुझसे कोई सवाल नहीं करेगी। बचना सबोगे नहीं।
भटकने वाले जुल्मतों से निकल देख गाफिल नूर इस्लाम होता है नाज़िल है इसी नूर का नाम आदिल अदल की शम्मा दिल में जला ले राही भटकने वाले छोड़ शैतान की है जो राहें
देखती है खुदा की निगाहें, तोड़ दे बुत कदे ऐशगाहें, तू गुनाहों से दामन बचा ले, राही भटकने वाले हैं ये लाइला के उजाले, दिल का दिया जला ले, दिल का दिया जला ले, राही भटकने वाले। محمد رسول اللہ، شکر ہے اس خدا لا شریف کا کہ اس نے تمہیں بھی سیدھا راستہ دکھایا اور مجھے بھی. میں پہلے ہی اسلام کی عظمت اور سچائی پر یقین رکھتی تھی، لیکن قہرمان کے ظلم کا خوف لگ کھولنے کی ہمت نہ دیتا تھا. آج کے بعد عہد کرو بہن کہ کفر کا کوئی ظلم تمہیں ماضی کی طرف نہ لوٹا سکے گا. سچائی کا کھو دینا بہت آسان، لیکن اس کا پا لینا بہت مشکل. پہلے تم میرے منہ بولے بھائی تھے آدھے، آج کے بعد میں تمہیں حقیقی بہن بن کر دکھاؤں. قہرمان نے مجھے ملکہ بنایا تھا، تم نے مجھے مسلمان بنا دیا ہے، اور مسلمان مر جایا کرتے ہیں، مذہب نہیں بدلتے. جھوٹ کے اس اندھیرے میں ہمیں مرنے کا حوصلہ لے کر زندہ رہنا ہوگا بہن. ہو سکتا ہے تقدیر تم سے یہ تاج چھین کر تمہارے سر پر کانٹوں کا تاج رکھتے. مجھے اپنے انجام کی کوئی پرواہ نہیں، غم ہے تو اپنے ہونے والے بچے کا. خدا نہ کرے کہیں وہ اپنے باپ کے راستے پر چل نکلا. اپنے بچے کو اس ماں کا حوصلہ لے کر وجود میں لانا بہن، جو اولاد کو اپنا خون پلا کر زندگی دیتی ہے، لیکن جب اولاد گمراہ ہو جائے تو وہی خون اولاد کی شہرت سے نچوڑ لیتی ہے. آہا، تیرا ملنا خوشی کی بات رہی، لیکن تجھ سے مل کر اداس رہتا ہوں. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ تم مرغ زیادہ کھاتی ہے اور عشق کم کرتی ہے. کھاؤں گی نہیں تو پھر عشق کیسے کروں؟ واہ بہت ہوشیار ہو، یعنی ہمارا ہی مرغ کھا کر ہم سے ہی عشق لڑاتی ہو. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ وہ جو تمہارا باپ جیل داروغہ ہے، اس کا مرغ پکڑ کے لا، خود بھی کھا، اپنے عاشق کو بھی کھلا، میری بھی جان بنے اور اپنی بھی جان بنا. فی الحال اسی سے گزارا کرو. یہ تو ہڈی ہے. ستیاناس، یہ عین موقع پر کون دشمن عشق آ گیا ہے؟ اس حال میں سپاہی میرا پیچھا کر رہے ہیں. لیکن کیوں؟ میں مسلمان ہو گیا. مسلمان؟ یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ میرے کان کیا سن رہے ہیں؟ میں نے قہرمان کے خلاف بغاوت کر دی. تم میرے دوست ہو، تم بھی اس روشنی کو پہچان لو جس نے میرے دل میں اجالا کر دیا ہے. یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں اندیکھے خدا پر ایمان کیسے لے ہوں؟ دکھائی دینے والا خدا مر جایا کرتا ہے دوست، اور مر جانے والا خدا نہ کسی کو زندگی دے سکتا ہے، نہ کوئی آرزو پوری کر سکتا ہے. تم ٹھیک ہی کہتے ہو عادل، تمہاری دوستی نے جو راستہ مجھے دکھایا ہے میں پہلے ہی اس پر چلنے کی سوچ رہا تھا. تو لو، میں ماں اہل و عیال مسلمان ہو جاتا ہوں. معلوم ہوتا ہے سپاہی ادھر ہی آ رہے ہیں. اب میں چلتا ہوں، سچائی کا نیا راستہ مبارک ہو. بدتمیز بھی ہے اور بے ادب بھی. یہاں معافی سے اعلیٰ عادل تو نہیں آیا؟ جی ہاں آیا تھا، لیکن جمعرات کو. وہ باغی ہے، اس طرف آیا تو اطلاع کر دینا.
खबर तो सारे शहर में फैल चुकी है। तो आदिल का किसी तरह यहाँ पहुँचना बहुत जरूरी है। हाँ बेटी, हमें आदिल और उसकी तलवार की जरूरत है। खुदा उसे अपनी अमान में रखे। सिफारिश का मौका, वो खून जिसमें हमारे खिलाफ बगावत का रंग शामिल है, अनकरीब तलवार की धार पर नजर आएगा। वो फूल जो आपके गुलशन से कांटा बनकर निकल गया है, उसे भूल जाएगी आलम बना। कांटा निकल जाए तो उसका दर्द बाकी रहता है मलिका। आदिल का लगाया हुआ जख्म हमें उस वक्त तक बेचैन रखेगा जब तक कि आदिल की रगों में गर्दिश करता हुआ लहू जम नहीं जाता। हम आदिल के लिए रहम चाहते हैं। आदिल ने हमारे गजब को ललकारा है, अब वो अपने अंजाम से बच नहीं सकता। आशिक वर्जिश करता है और दिन को ठंडी आहें बहता है, कैसा ऐसा। अरे बाप रे, तू मेरी महबूबा है या हरकुलस की बेटी? छोड़ो मजाक को। हाँ। मेरी माँ की तबीयत खराब है। तू सुना, तेरी तबीयत कैसी है? और हाँ, वो दारोगा साहब ने दरबार की क्या खबर दी है? अहरमान का बुरा हाल है, पागल कुत्ते की तरह हर एक को काटने को दौड़ता है। कहीं तेरे तो मुंह नहीं मार दिया? नहीं, शुक्र है अल्लाह के अलावा तुझे हर बला से महफूज रखे। बुरा न मानो तो एक बात कहूँ, खाने पीने की है तो जरूर कहो। खाने पीने के लिहाज से तुझे सिपाही से नहीं बल्कि किसी गोश्त के व्यापारी से इश्क करना चाहिए। यही तो मैं कहती हूँ, तुम्हारा मेरा गुजारा होना मुश्किल है। यानी शादी के बाद? हाँ हाँ। तेरे मुंह में गुड़ और तेल, शक्कर और घी महंगा हो चुका। पैदाश मुबारक हो आलम बना। शहजादा, तुम पर भी हमारी रहमत हो। इस खुशी के मौके पर सारे मुल्क में चरागाह किया जाए, शराब और रक्स की महफिलें बर्पा की जाए। मुंतजिम, हुक्म का गुलाम हाजिर। खुदावंदे सानी की जश्न विलादत का एहतमाम किया जाए। बेहतर हुजूर।
को उठा ले मेरे परवाने आग बुझा ले। रंग बदलती रात बड़ी रंगीन है, हाय बड़ी संगीन है। क्षमा का शोला भड़क रहा है, दिल परवाना धड़क रहा है। रंग बदलती रात बड़ी रंगीन है, हाय बड़ी संगीन है। से पहले के रक्काचा बच निकले इसे खाक कर दो। नतीजे आलम पना, मैं इस लड़की को पहचान गया हूँ। ये हुकूमत के पुराने गद्दार बूढ़े कलीम की बेटी है। अब ये हजार रूप भी बदले तो मौत से नहीं बच सकती। एक बूढ़े मुजाहिद की बेटी, मैं तुम्हारे लिए अजनबी हूँ, लेकिन तुम मेरे लिए अजनबी नहीं आदिल। तुम मुझे कैसे जानती हो? मुसलमान और काफिर की आवाज में एक फर्क होता है। लेकिन इस लिबास का मतलब? जीस बदल कर गई थी ताकि कहरमान को कत्ल कर दूं, लेकिन इत्तेफाक की बात है, एक रोज तुमने उसे बचा लिया और आज मेरा निशाना खता हो। क्या मतलब? शायद तुम्हें वो रात याद हो जब तुम मेरा पीछा करते हुए यहाँ तक आए थे। ओह, तो वो तुम थी? अगर वो रात ना आती तो शायद मेरी जिंदगी में कभी उजाला ना होता। इस्लाम को तुम्हारी तलवार की जरूरत थी, इसीलिए खुदा ने तुम्हारा दिल फेर दिया। ये तलवार तो उस वक्त तक बुलंद रहेगी जब तक के कुफ्र की आवाज हमेशा के लिए खामोश नहीं हो जाती। वादा करते हो? लेकिन एक अहद तुम्हें भी करना होगा। वो क्या? तुम एक शहीद की बहन और एक मुजाहिद की गैरत हो। मैं तुम्हारे जज्बे की कदर करता हूँ, लेकिन हो सकता है इस कोशिश में तुम कभी दुश्मन के हाथ आ जाओ। उस वक्त के लिए मेरे पास काफी जहर है। ما
مانگنے کے تو میں اللہ میاں سے جنت بھی مانگ لوں مگر تجھے مانگتے ہوئے تیرے باپ سے مجھے ڈر لگتا ہے اس لیے کہ تیرا باپ جیل داروغہ ہے اگر بگڑ بیٹھا تو مجھے اندر بند کر دے گا تو کیا ہماری امیدوں کے پھول کبھی نہیں کھل سکیں گے بغلول کچھ امید تو ایسی ہے ذرا ہاتھ دکھا نا وہ کیوں ارے بھائی میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ تیری میری قسمت کے ستارے ملتے بھی ہیں کہ نہیں ہٹ مکھی ارے دونوں ستارے قریب آ گئے لکیر خطرناک موڑ مڑ گئی ہے خداوند جالو کیا مطلب جان کی امان پاؤں تو عرض کروں کہو اجازت ہے لکیر کا کہنا ہے کہ شہزادہ آپ کی بربادی کا باعث ہوگا کیا بکتے ہو میرا علم سچا ہے خداوند جالو یہ بات ہے تو دیکھ اپنا ہاتھ اور بتا ابھی کتنے سال اور زندہ رہے گا میری زندگی ابھی 40 سال اور ہے عالم پناہ غلط بالکل غلط زندگی اور موت لکیروں کے ہمارے ہاتھ میں ہے آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ میں نے سچ کہا ہم ہر سچ کو جھوٹ بنا دیں گے اور آج ہی اس زندگی کو موت میں بدل دیں گے جو ہمارے لیے خطرہ ہے تخلیہ آپ شہزادے کی جاگنے کے منتظر ہیں نہیں ہم اس کی موت کا انتظار کر رہے ہیں یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں ہم تمہیں یہ بتانے آئے ہیں ملکہ کہ اس چراغ کا بجھ جانا ہی اچھا ہے جس کی روشنی پھیلے تو اندھیرا ہو جائے لیکن شہزادہ تو آپ کی آنکھوں کا نور ہے ہم نے شہزادے کے سر سے باپ کا سایہ ہٹا لیا ہے تم بھی اپنی ممتا کو پتھر بنا لو کہ شہزادے کی زندگی ہماری زندگی کے لیے خطرہ ہے آج ہم یہ خطرہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے ایسا کبھی نہیں ہو سکتا یہ آپ کا وہم ہے کسی دشمن نے آپ کو بہکا دیا ہے نہیں ملکہ شہزادے کا وجود ہمارے مستقبل کے آسمان کا وہ ممنوع ستارہ ہے جو ایک دن بجلی بن کر ہم پر گرے گا عالم پناہ اگر ماں کی زبان اس دنیا میں اولاد کی ضمانت بن سکتی ہے تو یقین کر لیجیے شہزادے کے بازو وہی کریں گے جو ہم چاہیں گے شہزادے کی جوانی انہی راہوں پر چلے گی جن کا انتخاب ہم کریں گے اور وہ راستہ غلط نہیں ہوگا آپ کو ہم پر تو اعتماد ہے نا بہت اچھا ہم نے آج تک تمہارا دل نہیں توڑا ہم شہزادے کو تمہاری ضمانت اور اپنی طاقت پر بھروسہ کرتے ہوئے زندہ رہنے کا حق دیتے ہیں جسے ہم جب چاہیں گے واپس لے لیں گے بہت بہتر آپ کو شکایت کا موقع ہی نہیں ملے عادل تم خدا کے لیے یہاں سے چلے جاؤ چلا جاؤں گا بہن لیکن پہلے وہ فرض تو پورا کر لوں جو میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے یہاں تک لے آیا ہے کون سا فرض کف کی اس چار دیواری میں پیدا ہونے والے بچے کو تکبیر سنانے آیا ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر جاتے ہو پل بھر میں مل جاتے ہو کہاں چلے جاتے ہو تم آدھے میرے راستے بہت لمبے اور میری منزل بہت دور ہے شہناز ممکن ہے کسی دن جاؤں تم سمجھو کھو گیا ہوں مل جاؤں گا پھر تم انتظار کرتی رہو اور میں کبھی لوٹ کر نہ آؤں
तुम चाहे कितनी दूर चले जाओ आदिल, मेरी आवाज तुम्हें वापस ले आया करेगी। मुजाहिद के रास्ते बाज दफा ऐसी मंजिलों तक पहुंच जाते हैं शहनाज, जहां कोई आवाज सुनाई नहीं देती, वापस आने का कोई रास्ता दिखाई नहीं देता, और मुजाहिद कौम की जिंदगी बनकर इंतजार करने वाली आंखों में आंसू छोड़कर चले जाते हैं। अब तो लौट आए हूँ, चलो बाबा इंतजार करते हैं। ये मुसीबत के दिन आखिर कब खत्म होंगे बाबा? एक जिंदा कौम के फर्द की तरह हर मुसीबत का मुकाबला करो सुलेमान, और खुदा की रहमत का इंतजार। अगर कहीं कहरमान को हमारा पता चल गया तो क्या होगा बाबा? कुछ नहीं होगा, चंद अफराद की मौत कौम की मौत नहीं बन सकती, हमारा दीन जिंदा रहेगा। हम पर हर दिन एक नई मुसीबत, एक नई तबाही, एक नया गम लेकर आता है बाबा। हम न पिछले गमों का तस्करा करो और न गुजर जाने वाली तबाहियों की तरफ देखो। अब हमें जिंदा रहना है तो उस वक्त के लिए जब शहीदों का लहू, बहनों के आंसू, माओं की दुआएं और भाइयों की कुव्वत मिलकर एक इंकलाब बन जाए, एक ऐसा इंकलाब जिसे झूठ और जुल्म के खिलाफ एक फैसला कुन जंग लड़नी है। हमारी तादाद बहुत कम है आदिल। आज भी हमारी तादाद कम है, और मैदान बद्र में भी हमारी तादाद कम थी। फतह तादाद की नहीं, सच्चाई, इंसाफ और हकीकत की हुआ करती है। हमारे पास हथियार भी बहुत कम है। कुफ्र के खिलाफ लड़ी गई हर जंग में हमारे पास हथियार कम थे, उस वक्त भी दुश्मन को अपनी ताकत पर नाज था, और आज भी मुसलमान को अपने खुदा पर भरोसा। आने वाले दिनों में हमें खुदा के नाम पर एक फैसला कुन जंग लड़नी है, और उन दिनों के लिए हमें अपनी तादाद भी बढ़ानी है और तलवारें भी। खुदा हमारे साथ है। इस उम्र में इतनी मेहनत, सुबह से तीसरी तलवार बना रहे हो? अभी इन बूढ़े बाजुओं में जवानी की ताकत है बेटा, इंशाल्लाह शाम तक 6 बनाऊंगा। 7 बरस में बनाई हुई तलवारों से 700 साल पहले के जुल्म से लड़ना है। जिंदाबाद चाचा, जिंदाबाद। ये भले जाता हूँ। दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं, प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं, जल्द बड़ा होकर मैं अपने दीन के कुछ काम आऊं, प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं, प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं। तलवार नन्हे मुन्ने बाजू है ये हैदर की तलवार, दिल है खुदा का घर और सीना काबे की दीवार, इस दीवार के साए में मैं दुनिया कोने आऊं, प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं, प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं।
और तकबीर दिल में है कुरान का उजाला होठों पर तकबीर आंखों में रोशन है हर दम रोजे की तस्वीर कुफरिस्ता के बुतों को एक दिन मैं कलमा पढ़वाऊं प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं मेरे राज में दुनिया होगी दुनिया करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं जल्द बड़ा होकर मैं अपने दीन के कुछ काम आऊं प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं तेरे लिए जेवर लेने झूठ बोलना कहाँ से सीखा सच बताऊं तुझसे मुझसे हाँ जब तू सामने आ जाती है तो जाने क्यों जिंदगी से प्यार सा हो जाता है और जिंदगी से प्यार एक ऐसा झूठ है जो हर दिल में पैदा होता है ऐसा क्यों होता है शर्मा मुझे क्या पता अपने दिल से पूछो ना मेरा दिल तो अब मुझसे सिर्फ एक ही सवाल करता है कि ये जिंदगी जो खुदा ने दी है खुदा के काम कब आएगी शहनाज जब तेरी आंखों में देखता हूँ तो मुस्कुरा देता हूँ जब दुनिया की तरफ देखता हूँ तो रो देता हूँ अपनी आंखों में आए हुए आंसुओं से कह दो आदिल कि तुम्हारी दुख भरी जिंदगी में मेरे प्यार का उजाला हो गया है तकदीर के इस अंधेरे में कहां तक साथ दोगी जाने कब हाथ छूट जाए कब फासले बढ़ जाए पाने की खुशी तो सबको होती है शहनाज वो देने का गम कौन सा है तुम मेरी आंखों में देखते रहना मैं तुम्हारे सांसों में खो जाऊंगी फिर साथ भी नहीं छूटेगा और मंजिल भी मिल जाएगी उस दिन का इंतजार कर सकोगी उसी दिन का इंतजार तो मेरी जिंदगी है जब तुम शहर जाओगे मेरे लिए गहने भी लाओगे और फूलों की हार भी लाओगी ना इसीलिए तो जा रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अगर हम ये जान लेते कि नाफरमानी की आग तुम तक भी पहुंच जाएगी तो तुम्हारी जुबान काट डालते काट डालो तब भी तुम्हें सिर्फ बात ही कहूँगा सजदा नहीं करूँगा मलिका शहजादे की जमानत तो तुमने दी थी शहजादे को ये राह हम ही ने दिखाई और खुदा ने चाहा हम तुम्हारे साथ तुम्हारे खुदा को भी मिटा देंगे आहिस्ता बोलो वरना खुद मिट जाओगे खामोश तू वो बदनसीब बीवी है जिसने अपने शौहर को धोखा दिया है मैं वो खुशनसीब औरत हूँ जिसने मजाजी खुदा को नहीं हकीकी खुदा को सजदा किया हम तुम दोनों को जिंदा जला देंगे यही धमकी नमरूद ने हजरत इब्राहिम को भी दी थी वो जमाना गुजर गया नहीं आग है औलाद इब्राहिम है नमरूद है क्या किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है इम्तिहान इम्तिहान ले जाओ उन दोनों को और डाल दो साहबों की कोठरी में Thank you.
काम लो बेटे, मुझे बचा लीजिए। माँ से ना डरो बेटे, कि इस्लाम माँ से डरना नहीं सिखाता। हमारा खुदा सच्चा है। आज तुम अपने खुदा से मदद मांगो और उसकी रहमत का इंतजार करो। या खुदा, तुझको तेरी अजमत की कसम, हम पर अपनी रहमतों के दरवाजे खोल दे, वरना काफिर ये कहेंगे कि मुसलमानों का खुदा कोई नहीं। याद होगा खलीली फसाना, नार नमरूद में कूद जाना, छेड़ कर लाई नाका तराना, आग को लाओ गुल बना ले, राही भटकने आप फूल बन गए। तफसील में जाने की जरूरत नहीं, हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि शहजादा और मलिका मर गए या नहीं। नहीं आलमपना। फरार? क्या सांप जहरीले नहीं थे? सांप तो फूल बनकर मलिका और शहजादे के गले का हार बने हुए आलमपना। तुम भागते हो, हम खुद देखेंगे। देख लीजिए हुजूर। ये सांप फूल भी बन सकते हैं। आजमा लिया है या फिर आजमाना चाहते हैं? हम ये साबित कर देंगे कि हमारे गजब से बचना मुहाल है। और तुम ये भी जान लोगे कि खुदा की ताकत बेपनाह है। और आमर जाओ। हाय हाय, बुढ़ापे और जवानी में बस इतना फर्क होता है, वो कश्ती पार होती है और ये बेड़ा गर्क होता है। बखलोर। हाय, मेरी रूही तुम आ गई। मेरी माँ मर गई बखलोर। हाय, चले छुट्टी हुई। क्या मतलब? मतलब ये कि खस कम जहाँ पाक। अब मैं किसको माँ कहकर पुकारा करूंगी बखलोर? कोई बात नहीं, तुम मेरी माँ को माँ कह लेना। मगर नहीं नहीं, मेरा मतलब ये है कि मैं तुम्हारा दिल बहलाऊंगा, तुमसे शादी करूंगा, तुम माँ बनोगी, और जब तुम माँ बन जाओगी तो फिर किसी माँ की जरूरत ही नहीं रहती। लेकिन अब क्या होगा? वही होगा जो तुम्हारे वालिद को मंजूर होगा। बंदा आशिक है, माँ नहीं बन सकता। मेरी रूही आदिल, तुम्हारे कदमों की आहट कह रही है कि तुम किसी खास काम से जा रहे हो, क्या ये सच है? तुम्हारा अंदाजा गलत नहीं है बाबा, मैं शहर जा रहा हूँ। क्यों? क्या शहर में फिर किसी मुसलमान का खून बहा है जो तुम यूं तड़प उठे? यही एहसास मुझे शहर ले जा रहा है बाबा, कहीं मलिका और शहजादा कहरमान के गजब का शिकार न हो गए। दो दिन से उनकी कोई खबर ही नहीं मिली। जाओ, खुदा तुम्हारा हामी और नासिर। खुदा हाफिज बाबा। खुदा हाफिज। मैं भी चलूंगा तुम्हारे साथ। तुम कौन? तुम भी धोखा खा गए। शहनाज, चेहरे के साथ साथ अगर आवाज भी बदल जाए तो तुम भी अपने आप को न पहचान सको। लेकिन इसका मतलब? शहर से खाने पीने की चीजें लाने के लिए ये भेद बदलना जरूरी है। कहो, क्या ख्याल है? काम तो बड़ा खतरनाक। तुम जैसा साथी हो फिर क्या गम है। तुम्हारा रास्ता अलग और अपना अलग। हम तो चले पेट का घूमता करते। मैं भी जरा बखलोर से मिलकर आता। बहुत अच्छा, चाकू चुरी वाला, चाकू चुरी से इस तरह लो। चलो
चमक चमके मेरे खंजर के दम पंखे दुश्मन का दिल धड़के हाय दिल चाकू दिल चाकू दिल छुरिया फिर चाकू चमक चमक चमके मेरे खंजर के दम पंखे दुश्मन का दिल धड़के हाय दिल चाकू पर कातला ने हमला किया था। हाँ वही है, गिरफ्तार कर लो इसे। दरअसल मैं तीन दिन से महल ही नहीं गया। क्यों? अपनी रूही है ना, वो मेरी रूही, अल्लाह बख्शे, उनकी नौजवान वालदा गरीब के रहमत हो गई थी। ओ हाँ, और वैसे शहजादा और मलका दोनों ही ठीक होंगे। ये कौन बदतमीजा ने कौम शोर मचा रहे हैं? देखो देखो
रहमान और उसके सिपाहियों का दिमाग खराब हो गया। क्यों, क्या हुआ? वो जो छुरी चाकू वाला था ना, जो अपने रोज आता था, हाँ, उसको पकड़ के ले जा रहे हैं। अरे वो तो शहनाज है। लो बेड़ा गर्क हो गया, तो बहुत बुरा हुआ। फिर मैं अभी उसे छुड़ा के लाऊं। ठहर जाओ, कहाँ जाते हो? गई हुई महबूबा तो मिल सकती है, लेकिन गई हुई जिंदगी हरगिज नहीं मिल सकती। जो मैं कहूँ उस पर अमल करो। सुना है? तूने क्यों, किस लिए और किसके कहने से हम पर हमला करने की जरूरत की थी? बोल, क्या तुझे हमारे गजब, हमारे कहर और हमारे इंतकाम का इल्म न था? रखा था। हमारा जबर तेरे जवाब का इंतजार कर रहा है। मेरा खुदा मेरे सब का इम्तिहान ले रहा है। तो फिर बुला ले अपने खुदा को कि वो तेरी मदद को आए। सिपाहियों, ले जाओ इसे और जिंदा जला दो। ले जाओ। जो आगे बढ़ा आज मिट जाएगा। कौन? आदिल? मेरे बेटा, आ गई मेरे सच्चे खुदा की लाठी। बुलाओ अपनी खुदाई को, पुकारो अपने जुल्म को और आवाज तो अपनी जिल्लतों को कि मैं बदला भी हूं, इंतकाम भी और वो हकीकत भी जिसका सामना करते हुए तुम्हारी आंखें अंधी हो जाएंगी। जानते हो तुम इस वक्त किसके सामने खड़े हो? एक झूठ के सामने, जिस तक सच्चाई की तलवार पहुंच चुकी है। अब देखो अपने झूठे खुदा को, ये जिंदगी देने का दावा करता है और अब खुद जिंदगी और मौत की सरहद पर खड़ा कांप रहा है। हम भी मरने के लिए तैयार हो। कि तुम सिर्फ तनख्वाह के लिए लड़ते हो और मैं सच्चाई के। जाओ मुहाफिज, अपना फर्ज जिम्मेदारी के साथ अंजाम दे। इससे पहले कि हम जब की हद से गुजर जाएं, हमारी तरफ लौट आओ मलिका। हमेशा खुदा की तरफ बढ़ जाने वाले वापस नहीं लौटा करते। हमारा कहर बेपनाह है। मेरे खुदा की रहमत बेइंतहा है। शहजादे, तुम बताओ जिंदगी चाहते हो या मौत? काफ़र की जिंदगी नहीं, मुसलमान की मौत दे दे। बहुत अच्छा, तो फिर अपने अंजाम के लिए तैयार हो जाओ। चले जाओ यहां से। भाइयों, आगे बढ़ो और इस बदबख्त का सिरा चीर दो। तुम भी नाकाम हो गए, तबाह हो जाओ। देखिए मेरे खुदा की ताकत पहरमान, जो दिखाई नहीं देता और मौजूद है। तुम मौजूद हो लेकिन तुम्हारा कोई वजूद नहीं। अभी तुम्हारी मौत हमारी ताकत का सबूत बन जाएगी। सिपाहियों, इसे जलाकर राख कर दो। Thank you.
जादू जादू जादू, ये जादू के अलावा कुछ नहीं हो सकता। ये जादू नहीं हकीकत, अब भी ईमान ले आओ मेरे खुदा पर, ये तुम्हारा जुल्म भी थक चुका है और तुम्हारे इरादे भी नाकाम हो चुके हैं। नहीं आदिल, अपने गद्दारी का क्या इनाम लोगे? वही इनाम जो एक काफिर एक मुसलमान को दे सकता है, वरना मेरे हाथों की जंजीरें उतार कर आजमा लो कि मैं क्या छीन सकता हूं और तुम क्या बचा सकते। अब भी बदल जाओ आदिल, हम तुम्हें माफ कर देंगे। जिंदगी का लालच न दो कहरमान, अपने आप को पहचानो। ये खूबसूरत दरबार चंद बेजमीर अफराद की हिमायत, सोने का ताख और ये चमकदार कपड़े दुनिया ने तुमसे पहले भी कई बेवकूफों के सुपुर्द कर दिए थे, और उन जाहिलों के लिए इनकलाब का पहला नारा इन्हीं जंजीरों की झंकार में तख्लीक किया। बेअदब बेअदब कहो, गुस्ताख कहकर पुकारो, लेकिन इस यकीन के साथ मेरे अज़्म के लिए सदा तलाश करो कि न मैं बदल सकता हूं न तुमसे रहम के भीख मांगूंगा, इसलिए कि हाथों में हथकड़ियां पहनाकर इंसाफ की बे इंसाफ रिवायात इन दरबारों का सब जो पुराना उसूल है। इससे पहले कि हमारे दिल में तुम्हारे लिए रहम का आखिरी दरवाजा भी बंद हो जाए, हमारे गजब से बच जाओ। कह दो अपने गजब से कि इंकलाब मौत से नहीं डरता, और बता दो सारी दुनिया को कि जिंदा जमीर बेजान जिस्म से ज्यादा कीमती होता है। आदिल आहिस्ता बोलो कहरमान, आज तुम दुनिया भर की बुराइयों के तख्त पर बैठे हो और मैं जमीन और आसमान की तमाम अच्छाइयों का पैगाम बनकर आया। ये अलग बात है कि जुल्म जब और दौलत की गोद में परवरिश पाने वाले तुम जैसे दरिंदे इंसानियत की जबान नहीं समझ सकते। ये सोच लो कि तुम्हारी मौत और हमारी जुबान में बहुत कम फासला रह गया है। आज इस फासले को ये जानकर खत्म कर दो कहरमान कि इंकलाबी आगे बढ़ता है तो उसके कदम उसी के खून में डूबे होते हैं, और जब वो अपनी मंजिल पर पहुंचता है तो उसके गरीबान पर शहंशाहियत के लहू के दाग और उसके कदमों में जले हुए महलों की राख होती है। मुझे अपने मरने का कोई गम नहीं, इसलिए कि जब इंकलाबी मरता है तो जमीन और आसमान रोते हैं, और जब ताज पहनने वाले सर कटते हैं तो इन सुतूनों से लिपट कर रोने के लिए सिर्फ चंद कलीजे रह जाते हैं। ले जाओ उसे, हम इसका फैसला कल करेंगे। मैं तुम्हारे फैसले का इंतजार करूंगा। आदिल की जिंदगी और मौत के दरमियान सिर्फ एक रात का फैसला बाकी रह गया है। ये न कहो, ऐसा नहीं हो सकता। ये तो अच्छा हुआ कि उसने मरने से पहले, मेरा मतलब है फंसने से पहले, यहाँ का पता बता दिया था, वरना तुम्हें उसके मरने की खबर शायद ना होती। तुम तो आदिल के दोस्त हो ना, और दोस्त दोस्त के लिए जान दे दिया करता है। ठीक है, लेकिन कहरमान तो आदिल का दोस्त नहीं, वो तो सुबह तक आदिल के कलेजी गुर्दे टिक्के बनाकर खा जाएगा। माफ करना, मैं जात का कसाई हूँ। अब तुम ही कुछ करो। मैं ही कुछ करूँ? अच्छा, फिर तो हुस्न का सहारा लेना पड़ेगा। वैसे मेरी खूबसूरती के बारे में तुम्हारा जाती ख्याल क्या है? तुम तो बिल्कुल औरत लगते हो। शुक्रिया नवादिश। अजी औरत तो क्या, मैं दोस्त की खातिर गधी बनने को भी तैयार हूँ। हाय अल्लाह ना करे। देख, आज तेरे इश्क और मेरी दोस्ती के इम्तिहान का वक्त करीब आ गया है। जैसे भी हो, आज रात काम हो जाना चाहिए। तुम बिल्कुल फिक्र ना करो। और तेरे प्यार के सबके, वाह मेरे मालिक, आज दारोगा जेल की बेटी का आशिक होना काम आ ही गया। खुदा हर आशिक को यही रास्ता दिखाए। मुझे ये खुशी है कि मेरी बेटी ने तुम जैसे कमतर खातून को सहेली बनाया। और मुझे ये खुशी है कि मेरी सहेली ने
आप जैसे बाप का इंतखाब किया। बंदा किस काबिल है? ये मुझे बड़े प्यारे लगते हैं। बाप प्यारा लगता हो तो बेटी प्यारी लगती है। हाँ ठीक तो है कि लैला प्यारी है तो लैला का है कुत्ता प्यारा। बस ये जी चाहता है कि मैं इसे तुमसे छीन लूँ। तो आप ही इस घर में क्यों नहीं आ जाती? हाँ इसमें खाने क्या है? देखा मेरे बाबा कितने प्यारे हैं। बाबा नहीं वालिद कहो दुख्तरे देखता। दारोगा साहब जी। हाँ वैसे मुझे आपकी बीवी का आपको इस उम्र में छोड़कर मरने का बेहद अफसोस है। शुक्रिया आप काफी हमदर्द खातून। जी हाँ ये तो आपको जब भी पता पड़ेगा। जब मैं आपके करीब आ जाऊंगा। आ जाओगे? ये तो मेरी खुश नसीबी होगी। बेटी जाओ बालू के लिए कुछ खाने को ले आओ। हाँ। और जाते जाते खिड़कियों के पर्दे गिराती जाओ। जी हाँ जाओ बेटी। मैं अभी आती हूँ जल्दी आना। ये आपकी तबीयत जी हाँ आजकल मेरा हाथ में खराब है। वैसे ये बताइए कि आपके ये बाल जो है इस पर आप कौन सा खिजाब लगाते हैं? ये खिजाब नाम छोड़िए ये यूं ही नजर का सफेद हो गया है। लगन पर बहुत बुरी बला है। कभी तो बालों पे गिरता है और कभी आंखों पर। ये क्या हुआ? मालूम होता है कि बाबा जी खाने में रुई जल गई। बेटा तेरी अकल चल गई। रुई अपने साये डर गई थी। शौक हुआ। अच्छा लीजिए आप भी खाइए। खाओ ना। आदिल को तुम्हारे सुपुर्द किया जाए। मेरे सुपुर्द? हाँ हाँ इसमें यही लिखा है। अच्छा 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 हुआ इस प्यारा प्यारी से प्यार छोटी। तुम जानो तुम्हारा काम। आइए प्यारे। कैसा मगर तुम? अरे तुम ना हम खेलो और हो जाओ गोल। आज तुम्हारे लौट आने की खबर सुनकर बाबा की अंधी आंखों में खुशी के आंसू उतर आए थे। तुमने मेरे लिए कितना गहरा जख्म खाया है आदिल। ये जख्म तुम्हारी मोहब्बत ने नहीं मेरे फर्ज ने दिया है। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताया था कि तुम मेरी मोहब्बत हो। जान की बाजी इसलिए लगाई थी कि तुम्हारी मौत एक मुसलमान लड़की की मौत थी। एक बात पूछो। हम्म? तो नहीं दोगे? कहो। जब तुम कहे थे तो क्या मैं याद आया करती थी? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। क्यों? याद तो उसे किया जाता है शहनाज जिसे भुलाया जा सके। तू तो हर वक्त मेरे ख्यालों में दुल्हन बनी रहती थी। जाओ। यूं जुल्फों को झटक ये भीगे हुए शोले की लपक। बल्ला जी बल्ला कयामत है। बल दे के
है न यूं जुल्फों को धटक, ये भीगे हुए शोले की लपक। वल्ला जी वल्लाह कयामत है। तेरे चेहरे का या शर्म का आलम है, गालों पे है पानी की बूंदे या फूल पे शबनम है। ये शोक है या चंचल सी झिझक, ये भीगे हुए शोले की लपक। वल्ला जी वल्लाह कयामत है। रंगी से तेरा चांदी सा बदन झलके, आँखों के गुलाबी डोरों से इस रूप का रस छलके। इठला के मुझे इस तरह न तक, ये भीगे हुए शोले की लपक। वल्ला जी वल्लाह कयामत है। चल की ये गुस्ताखाना अदा, ये लग्ज़िश मस्ताना, कर दे न कहीं दिल वालों को कुछ और भी दीवाना। ये खिलते हुए फूलों की महक, ये भीगे हुए शोले की लपक। वल्ला जी वल्लाह कयामत है। देखे न यूं जुल्फों को झटक, ये भीगे हुए शोले की लपक। वल्ला जी वल्लाह कयामत है। अगर तू बेगुनाह है तो आदिल कैसे फरार हो गया? मुझे कोई पता नहीं अलपना। तेरी मुहर हुकुमनामे पर इस बात का सबूत है। हम तुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। ये बिल्कुल बेगुनाह शख्स है, ये बिल्कुल गुनाहगार शख्स है जनाब। हर वक्त जवान औरतों के चक्कर में रहता है। हो सकता है कि किसी जवान औरत ने इसे चक्कर देकर वो मुहर हासिल कर लिया और उसे इस्तेमाल कर लिया। नहीं अली, हम जानते हैं आदिल के फरार में तेरी गफलत को बहुत बड़ा दखल है। आप वजह फरमाते हैं अली जान, ये लोगों की जवान बहु बेटियों को ताकता रहता है, हालांकि इसकी अपनी बेटी जवान है। बहुत खूब, तो इसकी बेटी जवान? जी हाँ, पूरे 16 साल की। 16 साल? ले जाओ इसे और डाल दो जिंदा में। और इसकी लड़की को हमारे हुजूर में पेश किया जाए। जी जी, मगर हुजूर वो तो पहले दो शौहरों की, दो बच्चों की माँ है। जाओ, ये हमारा हुक्म है। रूही, ए रूही, रूही, रूही। अरे क्या हुआ? अरे तुम, अरे सुनो, जल्दी से बाहर चलो। क्या कयामत आ गई? तेरी मेरी मोहब्बत खतरे में है। कयामत आई नहीं, आज रात को तुम पर टूट पड़ेगी। क्या मतलब? क्या है मतलब? ये कि तहमान की नीयत तुम पर सब खराब हो चुकी है। हाय अल्लाह। हाँ, लेकिन मेरे बाबा का क्या होगा? बाबा का वही हाल होगा जो हर मर्दूद का होता है। तू मेरा ख्याल कर। मेरे कपड़े, मेरा जेवर। अरे जेवर को छोड़, अपने होने वाले शौहर का ध्यान कर। मेरी बात तो सुनो। अरे सुन ले। हाय, अब मुझसे नहीं चला जाता।
मेरे पैर में सख्त चोट लग गई है। हाँ तो कोई बात नहीं जानेमन, मोहब्बत में ऐसी कई चोटें खाना पड़ती हैं। अरे गधे पे बैठे बैठे क्या बातें बना रहा है, नीचे उतर, अब मैं बैठूंगी। अब माफ करना, मेरे खानदान में औरत को गधे पे बिठाने का रिवाज नहीं है, क्योंकि मैं जात का कसाई हूँ। अरे भाड़ में गया खानदान और ऊपर से गया तू। ये बात है, मैं चली। जाओ रोकता बन, मेरा खानदान भी भाड़ में गया। जा जा। क्या देखती है तू मुझे, आंखें निकाल के बैठा हूँ मैं गधे पे। मोहब्बत संभाल के पैदल अगर चला तो ये तौहीन इश्क है, आशिक नहीं मिलेंगे हमारे ख्याल के। दर्दी मैं फाड़ के आया वर्दी, ऐसे दिल न मरोड़ मेरा, हाय हाय रे ऐसे दिल न मरोड़ मेरा। जेल में भिजवा के आ गया, आह सूरत पे उसकी झाड़ू में फिर मां के आ गया, सब कुछ किया है तेरी मोहब्बत के वास्ते, मैं तब तो ताज छोड़ के ठुकरा के आ गया। अरे ऐसे दिल न मरोड़ मेरा, जा जा रे जा रे पीछा छोड़ मेरा। मैं कुर्बान तेरे, मजनू है जान तेरे, लैला का ख्वाब अधूरा है, दिल टूटा जोड़ मेरा, जब जा रे जा रे पीछा छोड़ मेरा। हाय हाय रे ऐसे दिल न मरोड़ मेरा। हाय हाय शहजादा, रूही शहजादा। हाँ, यहाँ कैसे आया? चलो चलकर पूछे। चलो बहलोल तुम। शहजादा साहब आप यहाँ कैसे? उठाया तो अम्मी हजूर मजबूर भी थी और बेबस भी। हम कितने मजबूर हैं कि बेसहारा मलिका की कोई मदद नहीं कर सकते। नहीं बाबा, जिन बहनों के भाई जिंदा हों वो कभी बेबस और मजबूर नहीं हो सकते। मैं अभी जाता हूँ। सब्र करो आदिल। सब्र भी हो चुका और इंतजार भी। सब्र की मुद्दत बढ़ जाए आदमी पुस्तिल कहलाता है बाबा। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो समझ लेना कि मेरी तलवार हक के हिमायत में उठी थी और जुल्म की चट्टान से टका कर टूट। आदिल आदिल रुक जाओ, रुक जाओ आदिल, रुक जाओ। तुम कौम की अमानत। मैं एक बहन का एतबार भी। जज्बाती ना बनो मेरे बच्चे, वो तुम्हें मार डालेंगे। उस भाई का मर जाना ही बेहतर है जो अपनी बहन की हिफाजत। मलिका से तुम्हारा कौन सा खून का रिश्ता है? जबान का रिश्ता खून के रिश्ते से ज्यादा। मगर आज मेरे बढ़ते हुए कदम लौट गए
तो इस दुनिया की हर बहन भाई पर एतबार करना छोड़ देगी। जाओ आदिल, खुदा तुम्हारा निगहबान। क्यों मलेका, देख लिया हमें छोड़कर अनदेखे खुदा पर ईमान लाने का नतीजा? अब तुम्हें फांसी के तख्ते पर खड़ी होकर मौत को गले लगाना पड़ेगा। परवाह नहीं, तौहीद के परिश्तार फांसी के तख्ते को भी जिंदगी की मैरार जानते हैं। मैं भी आज खुदा के नाम पर अपनी जान कुर्बान करके शहादत का दर्जा हासिल कर लूंगी। खामोश, अगर तू खुदा का नाम लेना छोड़ दे तो हम तेरा कसूर माफ करके तेरी जिंदगी की डूबती हुई कश्ती को फिर किनारे पर लगा देंगे। ये नामुमकिन है। मैं ईमान की शमा बुझाकर कुफर के अंधेरे में ठोकरे खाने नहीं आ सकती। जन्नत छोड़कर जहन्नम नहीं खरीद सकती। मैं अब बुत परस्त नहीं हूँ। कुत्ता, मत भूल कि तेरी जिंदगी और मौत के दरमियान सिर्फ हमारी अबरू की जुम्बी। देखते हैं कि तेरा खुदा तुझे कैसे बचाता है। ए मूसा और इब्राहिम को बचाने वाले खुदा, मेरी मदद कर। जो मुझ पर गुजर गई, एक इम्तिहान था जो खत्म हो गया। अब मैं कौम के लिए अपनी अजमत भी छोड़ आई हूँ और अपना माजी भी भूल जाऊँ। फिक्र ना करो, कहरमान का अंजाम बहुत नजदीक है। मलिका, मलिका कहकर ना बुलाया करो बाबा, कि ये एक काफिर का दिया हुआ नाम है। अब तो मैं तुम्हारी बेटी। सच, तुम मेरी बहन हो। खुशी का दिन है, कल ईद है ना बाबा? हाँ बेटे, कल ईद है। कल हम बारी ताला के हजूर सजदा शुक्र भी बजा लाएंगे और कल कुछ धूप धड़क्का भी करेंगे। आई है मुखड़ा है के चांद का टुकड़ा है, जुल्फे है के बदली छाई है। रुख से जुल्फे जो हटाओ तो मजा आ जाए। रुख से जुल्फे जो हटाओ तो मजा आ जाए। ईका चांद दिखाओ तो मजा आ जाए। ईका चांद दिखाओ तो मजा आ जाए। तो मजा आ जाए जी, मजा आ जाए। ईका चांद दिखाओ तो मजा आ जाए। राग हो रंग हो नगमात की तस्वीर हो तुम, किसी शायर के ख्याल आर हो तुम। हाँ आज अल्लाह हो गनी, पलके है के अनी, नजरें तीरो तबर, लब है शीरो शकर। कोई देखे तो इन्हें चांद कहते हैं जिन्हें,
डाल पे दिल का निशान, जख्मी दिल का निशान, डाल पे दिल का निशान, जख्मी दिल का निशान, शाख से पतली कमर, चाल में मैं का असर, ये असर आज लुटाओ तो मजा आ जाए, ईद का चांद दिखाओ तो मजा आ जाए, ओ मजा आ जाए जी मजा आ जाए, अपनी नजरों को झुकाओ तो मजा आ जाए, अपनी नजरों को झुकाओ तो मजा आ जाए, शर्म की रस्म निभाओ तो मजा आ जाए, शर्म की रस्म निभाओ तो मजा आ जाए, ओ मजा आ जाए जी मजा आ जाए, अपनी नजरों को झुकाओ तो मजा आ जाए, की तरफ कयामत बनकर जाओ, वहां छुपे हुए मुसलमानों की मौत की खबर बनकर लौटो, बहुत बेहतर आली जा। ओ आराम से, ओ मर जाऊंगा, बड़ी बात तो बुरा उस्ताद हो गया वो आगे। के सिपाही आ गए, उनकी तादाद बहुत ज्यादा है। कोई बात नहीं, पापा तुम और दो और बीमारों को लेकर दरिया से पार चले जाओ। नहीं आदिल, हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे। हमारे सामने एक मक्कार और बुजदिल दुश्मन से है शहनाज, तो आज उस दुश्मन को बता दो, कौम पर वक्त आ पड़े तो मुसलमान औरत भी दुश्मन पर तलवार बनकर दिखती। तुम बाकी लोगों को लेकर मेरे पीछे बाबा, तुम यही ठहरो, आओ जल्दी चलो।
आंखों की मजबूरी आज मेरी बदनसीबी बनकर मुझे पीछे छोड़ गई। क्या किया है बहन? बहनों की आंखें भाइयों की तरफ बढ़ते हुए मौत नहीं देख सकती। अपने हौसलों से कहो आगे बढ़ जाए। मैं तो अपनी मंजिल तक पहुंच चुकी हूँ। मुझे तेरे खून में भीगे हुए दुपट्टे की कसम बहन, तेरे खून का हर कतरा दुश्मन के लिए मौत की अलामत बन जाएगा। दुश्मन जिंदगी लेकर चले जाओ, वरना लोग कहेंगे कि आदिल की तलवार मजहब के लिए उठी और बहन का इंतकाम लेकर मुतमइन हो गई। जाओ, खुदा के नाम पर लड़ने वाले अपने दिल पर लगे हुए जख्मों का बदला नहीं लिया करते। जाओ, ये खबर भी लेते जाओ कि कहरमान ने हम पर हमला किया, हम बच गए, अब हम हमला करेंगे और सारी दुनिया की दीवारें भी उसकी हिफाजत नहीं कर सकती। चले जाओ। ना अपनी शिकस्त का जिक्र करो, ना मुसलमानों की बहादुरी का तस्करा। सिर्फ ये बताओ कि तुम कब तक अपने बेगरे चेहरों पर मुसलमानों की ठोकरों के दाग लेकर लौटते रहोगे। आप खुद चलकर देख लें कि हमारे सिपाही मुसलमानों के खिलाफ बड़ी बेजिगरी से लड़ते हुए मारे गए हैं।
और चंद सिपाही बड़ी बहादुरी से पीछे हटा है। तुमने हमें दलील कर दिया है, जाओ और उन तमाम सिपाहियों को हलाक कर दो जो मुसलमानों से शिकस्त खाकर लौटे हैं। जाओ। मेरे साथियों, कहरमान के खिलाफ इस जंग में जिंदगी और मौत का फैसला होगा। इस मकाम से भी जो लोग वापस जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं। आगे बढ़कर पलट कर देखना कौम के मफाद से गद्दारी होगी। हम सब तैयार। फिर आगे बढ़ने की तैयारी करो। औरतें और बच्चे किसी महफूज मकाम पर हमारा इंतजार करें। आगे बढ़ो। इंतजार किस बात का हुजूर? मैं आज ही फौजों को हुक्म देता हूँ कि वो कोहे मावरा में छुपे हुए मुसलमानों को तबाह कर दे। हमें तुम्हारी दानिशमंदी पर फख्र है वजीर आजम। जाओ, हम तुम्हारी कामयाबी का इंतजार करेंगे। मुसलमान दरबार में पहुंच गए। Thank you.
آج تیرا مذہب، تیری عظمت اور میری زندگی خطرے میں ہے. آج آج تجھے اپنی عظمت بھی منوانی ہے اور میری مدد بھی کرنی ہے. قہرمان، پتھر کے اس منحوس ٹکڑے کو پکارنے کا وقت گزر چکا ہے. اٹھاؤ اسے. مسلمان اپنے کمینے دشمن کو بھی ہتھیار اٹھا کر حملہ کرنے کو موقع دیتا ہے. دربار، اب سر جھکانے کی ضرورت نہیں کہ اسلام وہ انقلاب لے آیا ہے اور خدا کی رحمت اور آپ کی تلواریں اس کی محافظ. مبارک ہو.